दुनिया के 4 सबसे खतरनाक वार्निंग सायरन की आवाज। मजाक से हटके लास्ट वाला तो कान के पर्दे फाड़ देगा। नंबर 4, लॉयन किंग। नंबर 3, मॉड्यूलेटर, और इसकी आवाज मुझे पर्सनली बहुत डरावनी लगी। लास्ट वाली सायरन सुनने से पहले अगर आप बहरे नहीं हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। लाइक और सब्सक्राइब वही करेगा जो सब कुछ सुन सकता है, बहरा नहीं। नंबर 1, 2T22। इसकी आवाज सुनो और कमेंट्स में बताना आपको सबसे खतरनाक कौन सी वाली लगी।